होली मनाई। हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स को पहले ब्लेंड करेंगे। टेबलस्पून ऑफ खसखस, मेलन सीड्स, सनफ्लावर सीड्स, सौंफ, 2 या 3 पेपरकॉर्न, 1/4 टीस्पून ऑफ जायफल, नटमेग पाउडर, 1/4 टीस्पून ऑफ इलायची पाउडर, 2 to 3 tablespoons of pista powder. Add our milk, it's almond milk, our powdered mixture, 7 to 8 strands of saffron. तो ये अब थिक हो गया है। हम इसे कूल करने के लिए रखेंगे और फिर इसे फ्रिज में डालेंगे। अब ये ठंडाई हमने फ्रिज से निकाली हुई है and it's completely cold. अब हम डालेंगे इसमें मेपल सिरप,